Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. मुमर परमाराध्यतम गुरुदेव ओं विष्टपाद परमहंस परिव्राजकाचार्य अष्टोत्तरस्थ श्री श्रीमद गौर गोविंद गोस्वामी महाराज एवं ओं विष्टपाद परमहंस परिव्राजकाचार्य अष्टोत्तरस्थ श्री श्रीमद भक्ति वेदांत नारायण गोस्वामी महाराज जींकर पाद पद्मरे अनंत कोटि प्रणति ज्ञापन करी तंकर अहितुकी कृपा भिक्षा करुछे। आम मैंने श्रवण करुचे भक्त मानकर चरित्र यही पर्यायर आम मैंने पूर्व प्रवचन रे श्रवण करथिले अंबरीश महाराज जीवन चरित्र। ए अंबरीश महाराज जने महान भक्त थिले। आम एक श्रवण करथिले किपरि से पूर्ण रूप से भगवान कर सेवारे सब समय निजुक्त रहुथिले एवं एकादशी तिथि को केते श्रद्धा सहकारे जत्न सहकारे पालन करुथिले। तांकर भक्तिर महिमा को परीक्षा करिया पाई तरे महान तेजस्वी दुर्वासा ऋषि आसी उपस्थित हेले। एभली एक समय रे जेउ समय रे से व्रत को समापन करिया को जाउछंती पारण करिया को जाउछंती तेणु जे समय अंबरीश महाराज देखिले जी व्रत संपन्न करिया को हेब दुर्वासा ऋषि आसी उपस्थित हो गले। दुर्वासा ऋषि जाई गले यमुना रे तर्पण करिया पाई प्रातः कृत्य करिया पाई एथिरे विलंब हैला। अंबरीश महाराज योग्य शास्त्रज्ञ ब्राह्मण मानू परामर्श करी व्रत को रक्षा करिया पाई एक बिंदु चरणामृत सेवन कले। जितेबले दुर्वासा ऋषि आईसी उपस्थित हेले दुर्वासा ऋषि निजर ध्यान बल जानी पारले जे महाराज अंबरीश
ଭୋଜନ କରିସାରିଛନ୍ତି, କିନ୍ତୁ ବାସ୍ତବରେ ସିଏ ଏକ ବିନ୍ଦୁ ଜଳ ପାନ କରିଥିଲେ ବ୍ରତକୁ ରକ୍ଷା କରିବା ପାଇଁ। କିନ୍ତୁ ଏଥିରେ ଦୁର୍ବାସ ଋଷି ଭାବିଲେ ତାଙ୍କର ଅବଜ୍ଞା ହୋଇଛି, ଅତ୍ୟନ୍ତ କ୍ରୋଧିତ ହୋଇ ସେ ଅମ୍ବରୀଶ ମହାରାଜଙ୍କୁ ଅଭିଶାପ ଦେଇ ତାଙ୍କୁ ମାରିବା ପାଇଁ, ବିନାଶ କରିବା ପାଇଁ କୃତ୍ୟା ରାକ୍ଷସକୁ ପ୍ରକଟ କଲେ। ଏବଂ କୃତ୍ୟା ରାକ୍ଷସକୁ ଯେତେବେଳେ ପ୍ରକଟ କଲେ, କୃତ୍ୟା ରାକ୍ଷସୀ ଜ୍ୱଳନ୍ତ ଅଗ୍ନିଶମ, ସେ ଅମ୍ବରୀଶ ମହାରାଜ ଯେତେବେଳେ ମାରିବା ପାଇଁ ଆସିଲେ, ସେ ସମୟରେ ଅମ୍ବରୀଶ ମହାରାଜ ନିଜର ରକ୍ଷା ପାଇଁ, ସୁରକ୍ଷା ପାଇଁ ଭଗବାନଙ୍କୁ ପ୍ରାର୍ଥନା କରନ୍ତି ନାହିଁ, କାରଣ ସିଏ ଭଗବାନଙ୍କର ପୂର୍ଣ୍ଣ ଶରଣାଗତ ଭକ୍ତ ଥିଲେ। କିନ୍ତୁ ଅମ୍ବରୀଶ ମହାରାଜଙ୍କୁ ରକ୍ଷା କରିବା ପାଇଁ ଭଗବାନଙ୍କର ସୁଦର୍ଶନ ଚକ୍ର, ଭଗବାନଙ୍କର ପାର୍ଷଦ ସୁଦର୍ଶନ ଚକ୍ର ଉପସ୍ଥିତ ହୋଇଗଲେ। ଏ ସୁଦର୍ଶନ ଚକ୍ର ହେଲେ କୋଟି ସୂର୍ଯ୍ୟ ସମ ତେଜ। ଏ ସୁଦର୍ଶନ ଚକ୍ର ତତ୍କ୍ଷଣାତ୍ ସେ କୃତ୍ୟା ରାକ୍ଷସକୁ ଭସ୍ମ କରିଦେଲେ, ଏବଂ ଦୁର୍ବାସା ଋଷି ଯିଏକି କୃତ୍ୟା ରାକ୍ଷସକୁ ପ୍ରେରଣ କରିଥିଲେ, ପଠାଇଥିଲେ, ତାଙ୍କ ଆଡ଼କୁ ଅଗ୍ରସର ହେଲେ। ଏବଂ ଏ ସମୟରେ ଦୁର୍ବାସା ଋଷି ନିଜର ପ୍ରାଣକୁ ରକ୍ଷା କରିବା ପାଇଁ ସୁମେରୁ ପର୍ବତର ଗୁମ୍ଫା, ଆକାଶ ମାର୍ଗରେ ପୃଥିବୀ, ସ୍ୱର୍ଗ, ତଳ, ଅତଳ, ବିତଳ, ରସାତଳ, ପାତଳ ସର୍ବତ୍ର ଯାଇ ନିଜର ପ୍ରାଣ ରକ୍ଷା କରିବା ପାଇଁ ଚେଷ୍ଟା କଲେ। କିନ୍ତୁ ସୁଦର୍ଶନ ଚକ୍ର ତାଙ୍କର ପିଛା ଛାଡ଼ିଲା ନାହିଁ। ଶେଷରେ ବ୍ରହ୍ମଲୋକ ଯାଇ ବ୍ରହ୍ମାଙ୍କର ଶରଣାଗତ ହେଲେ, ବ୍ରହ୍ମାଙ୍କୁ ପ୍ରାର୍ଥନା କଲେ, ହେ ବ୍ରହ୍ମଦେବ, ଆପଣ ଏ ବ୍ରାହ୍ମଣକୁ ରକ୍ଷା କରନ୍ତୁ। ବ୍ରହ୍ମା କହିଲେ, ତୁମେ ଭଗବାନଙ୍କର ଜଣେ ପରମ ଭକ୍ତଙ୍କର ଅବଜ୍ଞା କରିଛ, ଯେଉଁ ପ୍ରଭୁଙ୍କର କୃପାରେ, ତାଙ୍କର ଶକ୍ତିରେ ଆମେ ଜୀବନ ଆମକୁ ପ୍ରତିପାଳିତ ହେଉଛୁ। ଆମର ନିଜସ୍ୱ କିଛି ସତ୍ତା ନାହିଁ, କିଛି ଶକ୍ତି ନାହିଁ, ଆମେ ଭଗବାନଙ୍କ ଦ୍ୱାରା ପ୍ରତିପାଳିତ, ସିଏ ଆମର ପ୍ରଭୁ, ଆମେ ତାଙ୍କର ଦାସ, ତାଙ୍କର ପ୍ରିୟ ଭକ୍ତଙ୍କର ଅବଜ୍ଞା କରିଛ, ଏ କ୍ଷେତ୍ରରେ ମୁଁ ତୁମର କିଛି ସହାୟତା କରିପାରିବି ନାହିଁ। ବ୍ରହ୍ମା ବିଲକୁଲ ମନା କରିଦେଲେ। ବ୍ରହ୍ମା କହିଲେ, ଏଭଳି ଅଜ୍ଞାତସାରରେ, ଜ୍ଞାତସାରରେ ବେଳେବେଳେ ବହୁତ ଅପରାଧ ହେଇଛି, ଆମେ ଜାଣିଛୁ ତାର ପରିଣାମ କେତେ ଭୟଙ୍କର। ଭଗବାନଙ୍କର ପ୍ରିୟ ଭକ୍ତଙ୍କୁ ଯଦି ଅବଜ୍ଞା ହୁଏ, ତାହେଲେ ପ୍ରଭୁଙ୍କୁ କୋପରୁ କେହି ରକ୍ଷା କରିପାରିବେ ନାହିଁ। ତେଣୁ ହେ ଦୁର୍ବାସା, ତୁମେ ଅନ୍ୟତ୍ର ଯାଇ ନିଜର ପ୍ରାଣ ରକ୍ଷା କରିବା ପାଇଁ ଚେଷ୍ଟା କର, ମୁଁ ତୁମର କିଛି ସହାୟତା କରିପାରିବି ନାହିଁ। ସେଥିରୁ ହତାଶ ହୋଇ ଦୁର୍ବାସା ଋଷି କୈଳାସ ଗଲେ, ଏବଂ କୈଳାସରେ ଭଗବାନ ଶିବଙ୍କର ଶରଣାଗତ ହେଲେ। ଏବଂ ଶିବ କହିଲେ, ହେ ଦୁର୍ବାସା ଋଷି, ଯାହାଙ୍କର ଇଚ୍ଛାରେ, ଯେଉଁ ପ୍ରଭୁଙ୍କର ଇଚ୍ଛାରେ ସୃଷ୍ଟି ସଂହାର ସମସ୍ତ କ୍ରିୟା ହେଉଛି, ଏବଂ ଆମମାନଙ୍କ ଭଳି ଅଧିକାରୀ ଦେବତାମାନେ ଯାହାଙ୍କ ଦ୍ୱାରା ପ୍ରତିପାଳିତ, ତେଣୁ ସେଇ ପ୍ରଭୁଙ୍କର କ୍ରୋଧରୁ ତୁମକୁ କିଏ ରକ୍ଷା କରିପାରିବ, ମୁଁ କ'ଣ ରକ୍ଷା କରିପାରିବି? ସେଥିପାଇଁ ହେ ଦୁର୍ବାସା, ମୁଁ ତୁମର କୌଣସି ସହାୟତା କରିପାରିବି ନାହିଁ, ତୁମେ ଅନ୍ୟତ୍ର ଯାଅ, ୟା ଭଗବାନଙ୍କ ଶରଣ ନିଅ, ୟା ଭଗବାନଙ୍କ ପ୍ରିୟ ଭକ୍ତଙ୍କ ଶରଣ ନିଅ, କାରଣ ସିଏ ଯଦି କ୍ଷମା କରିବେ ତେବେ ତୁମେ ରକ୍ଷା ପାଇଯିବ, ନଚେତ୍ ତୁମକୁ ରକ୍ଷା କରିବାର ଅନ୍ୟ କୌଣସି ମାର୍ଗ ନାହିଁ, ମୁଁ ତୁମର କିଛି ସହାୟତା କରିପାରିବି ନାହିଁ। ଭଗବାନ ଶିବଙ୍କ ଠାରୁ ଏଭଳି ବାଣୀ ଶୁଣି, ନିରାଶାଜନକ ବାଣୀ ଶୁଣି ଦୁର୍ବାସା ଋଷି ସେଠାରୁ ପଳାୟନ କଲେ, ଚିନ୍ତା କଲେ ଭଗବାନ ବିଷ୍ଣୁଙ୍କ ପାଖକୁ ଯିବେ, ଭଗବାନ ବିଷ୍ଣୁଙ୍କ ପାଖକୁ ଯାଇ ତାଙ୍କର ଶରଣାଗତ ହେବେ ଏବଂ ସେ ହିଁ ରକ୍ଷା କରିବେ। ଏଭଳି ଭାବରେ ଚିନ୍ତା କରି ଦୁର୍ବାସା ଋଷି ସେଠାରୁ ସତ୍ୟଦେବ ଗଲେ, ବୈକୁଣ୍ଠ ଲୋକକୁ ଗମନ କଲେ, ଏବଂ ତାପରେ କ'ଣ ହେଲା, ଭଗବାନ ବିଷ୍ଣୁ ତାଙ୍କୁ କ'ଣ ଉପଦେଶ ଦେଲେ, ଏ କଥା ଆମେ ଏ ବ୍ରେକ୍ ପରେ ଶ୍ରବଣ କରିବା। ହରେ କୃଷ୍ଣ।
जेम समय सुदर्शन चक्र दुर्वासा ऋषि पछरे धावमान सुदर्शन चक्र तेज तांकर तापुरु जो कि असह्य जंत्रणा होउची दुर्वासा ऋषि निजर प्राण रक्षा करिया पाई सर्वत्र गमन कले शेषरे कैलाश जाय जेतेबेले भगवान शंकर शरणापन्न नेले किंतु शिव तांकु कहिले जे मु तुमर किछि सहायता करि पारिबे नाही कारण भगवान कर इच्छा रे ही भगवान विष्णु को इच्छा रे ही सब प्रकार सृष्टि और संहार कार्य होची से प्रभु ही तुमको रक्षा करिबे जदि करिबे आमर किछि सामर्थ्य नाही तुमको सुरक्षा देवा पई भगवान शंकर ठारू हताश ही शेष दुर्वासा ऋषि जाई वैकुंठ रे पहुंची गले वैकुंठ रे भगवान विष्णु को प्रणाम करी तंका शरणागति तंग प्रार्थना कले हे ब्रह्मण्य देव नमो ब्रह्मण्य देवाय गुरु ब्रह्मणीताय च हे ब्रह्मण्य देव आपण ब्राह्मण मानकर पालनकर्ता रक्षाकर्ता तेणु मो बोल जन ब्राह्मण को आपण रक्षा करंतु ए सुदर्शन चक्र र तेज रु मते रक्षा करंतु दुर्वासा ऋषिंकर वाक्य सुनी भगवान विष्णु कहिले हे ब्राह्मण हे दुर्वासा ऋषि तुम्हें चिंता कर मुहली भक्त वत्स अहम भक्त पराधीन यश तंत्र इव द्विज हे द्विज हे ब्राह्मण तुम विचार कर चिंता कर जे मुहली भक्त मानकर अधीन भक्तंकर पराधीन मोर स्वतंत्रता नाही भक्त माने तांकर प्रेम द्वारा तांकर भक्ति द्वारा मते निजर वशीभूत कर दिंतु भक्ति रे वशीभूत हो जाए तेणु मु भक्तंकर पराधीन मु तुमर की सहायता करि पारिबी मोर स्वतंत्रता नाही साधु वीरग्रस्त हृदयम भक्तैर भक्त जनप्रिय भक्त जन ही मोर प्रिय आओ मोर हृदय हूँ साधु मानकर आ साधु मान मोर हृदय विराजित आ मु ही साधु मान हृदय विराजित साधव हृदय मह्यम साधु न हृदय न तु अहम साधु ही भक्त ही मोर हृदय स्वरूप आ साधु मान हृदय स्वरूप ही मु मदन्यते न जानती नाहं तेव्य मनागपी से माने मो छड़ा अन्य किछि जानंती नहीं आ मु मोर भक्तों को छड़ा अन्य किछि जानी नहीं भक्त ही मोर सबु किछि मुहली भक्त वश्च यूची मोर स्वभाव बारंबार दुर्वासा ऋषि कहिले आपण तो ब्राह्मण देव आपण मते रक्षा करंतु मु ब्राह्मण जणे मु जणे श्रेष्ठ ब्राह्मण किंतु आपण जणे क्षत्रिय राजा को रक्षा करुछंती जन क्षेत्रीय राजांकर पक्ष नौचंती किंतु भगवान कहिले हे दुर्वासा मु किछि जानिनि मु जानिछि अंबरीश महाराज जने मोर भक्त सेति पई जो भक्त मो पई सबो किछि को त्याग करिछि निजर स्त्री पुत्र पशुधन संपत्ति राज्य सबो किछि र आसक्ति को त्याग करि पूर्ण रूप से मोर शरणागत सब किछि मो पई त्याग करिछि तमे मो पई कौन त्याग करिछ हे दुर्वासा तमे जहाँ किछि करिछ तपस्या आचरण करिछ जहाँ भी किछि करिछ तमे निज पई करिछ मो भक्त पूर्ण शरणागत से निजर रक्षा पई कोनोसी प्राण रक्षा पई चेष्टा भी करू नै हे जानिछि मोर प्रभु ही मोर रक्षक कि तमर कौन मो पर से विश्वास अछि तुम्हें कौन भगवान कर शरणागत तुम्हें कौन मोर शरणागत तुम्हें निजर प्राण रक्षा करिया पाई सारा विश्व भ्रमण करुछ किंतु महाराज अंबरीश तुम्हें जितेबले अभिशाप दे कृत्य को प्रेरणा कल सी एक पाद भी घुंचिले नहीं पर निज प्राण रक्षा करिया पाई सी किसी प्रार्थना भी कले ना ये जानते मोर प्रभु ही रक्षाकर्ता
से पूर्ण शरणागत तुम समग्र विश्व परिक्रमा करछ निज प्राण को रक्षा करिया पई किंतु अंबरीश निज प्राण रक्षा करिया पई बिल्कुल भी चिंतित नुहे बरं केते महान अंबरीश से तुमर प्राण रक्षा करिया पई ए पर्यंत प्रार्थना करुचंती कि हे सुदर्शन चक्र मो अतिथि को रक्षा कर सेति पई चक्र तुमको ए पर्यंत ध्वंस करी नाही तुमको विनाश करी नाही नचे तुम्हें सुदर्शन चक्र तेजरे केबेठारु भस्म हो जाइथांत ये अंबरीश महाराजंकर तांकर उदार हृदय तांकर भक्ति तांकर सेवावृत्ति तांकर उदार हृदय पाई तुम्हें आज रक्षा पाइज तेणु अंबरीश महाराज केते महान दुर्वासा ऋषि कहले कि अंबरीश महाराज मते निमंत्रण दे निजे भोजन करदेले किंतु भगवान कहले विष्णु कहले हे दुर्वासा ऋषि तुम्हें शास्त्रज्ञ तुम जानी छो एक बिंदु चरणामृत सेवन से भोजन रे गणा जाए ना से भोजन नुहे से केवल व्रत को रक्षा करिया पाई आ से जो व्रत अंबरीश महाराज करिसेंती से केवल मोर प्रसन्नता पाई निज पाई नुहे से मोर भक्त से मो पाई तांकर एकादशी व्रत करिसेंती कितु हे दुर्वासा तुम्हें जितिक व्रत तपस्या आचरण करुच तुम मो पाई करुच तुम्हें केवल निज पाई करुच तेणु तुम्हें कौटी आउ अंबरीश मोर प्रिय भक्त तार स्तर कौटी दुर्वासा ऋषि कहले कि हे भगवान से निजर पारण को ही उचित समय रे प्रारण करी व्रत को ही मोर अधिक प्राधान्य दे कि भगवान कहले से जा किछि भी कले से कले मोर प्रसन्नता पाई दुर्वासा ऋषि कहले से ब्राह्मण मानुंको उचित सम्मान दे मते से भोजन कराई ता व्रत को समापन करि पारि थांते किंतु भगवान कहले अंबरीश जा भी किछि कले से ब्राह्मण मानुंको शास्त्र परामर्श रे व्रत को रक्षा करिया पई कले जहां तंक पई करणीय ताहा कले किंतु तमे ताकु बुझी पारुन तमे ही अपराध करिच तमे मते प्रसन्न कले मो पाखरे प्रार्थना कले अंबरीश महाराज के प्रति जो अपराध तमे करिच से अपराध दूरीभूत हेबो नाही तमे जाई अंबरीशंकर पाद पद्मरे क्षमा याचना कर सुदर्शन चक्र प्रतापरु से ही रक्षा करी पर जेपर्यंत तमे अपराध क्षमा मागिन से पर्यंत सुदर्शन चक्र प्रकोपरु तुम्हें रक्षा पाई परियो नहीं। अंबरीश महाराज भगवान कर एभली एक महान भक्त थिले कि तांकु रक्षा करिया पई सुदर्शन चक्र प्रकट हो गले एवं दुर्वासा ऋषि तांकु बध करिया पई जो असुर राक्षसी को प्रेरण करिथिले सुदर्शन चक्र तांकु भस्म करी दुर्वासंक पछरे धावमान हेले एवं दुर्वासा ऋषि निजर प्राण रक्षा करिया पई सर्वत्र गमन कले ब्रह्मा शंकर शेषरे भगवान विष्णु को पाखरे उपस्थित हेले वैकुंठ लोकरे किन भगवान विष्णु तांकु कहिले हे दुर्वासा ऋषि तमे श्रेष्ठ ब्राह्मण तपस्वी ही पार किंतु मोर भक्त मो पाई सबु किछि साधव हृदय मह्यम भक्त होची मोर हृदय स्वरूप और मु भक्ति रे सबु बेले पराजित भक्ति द्वारा मु वशीभूत भक्ति बस मु भक्तंकर द्वारा पराधीन अहम भक्त पराधीन मो हृदय होची साधु ग्रस्त हृदय भक्त ही मोर सर्वठु प्रिय तमे भगवान मोर प्रिय भक्त प्रति अपराध आचरण करिच जेपन तमे मो भक्त प्रति अपराध पाई क्षमा याचना करिना
से पर्यंत सुदर्शन चक्र र प्रकोप रु तुम रक्षा पाई पारिबो नाही। तुम्हें अपराध करिछ जई तुम पादरे कंटा पशि जाए से कंटा कण मस्तक दे निर्गत हव हव नाही। भक्त हेले मोर चरण मोर पाद तांको प्रति अपराध आचरण करिछ तो सही बाटे ही भक्तर क्षमा करदेले ही से कंटा बाहरी जीव अपराध क्षमा हो जीव। मुहिले मस्तक मते प्रसन्न कले मते प्रार्थना कले से अपराध क्षमा हबो नाही से कंटा बा निर्गत हेबो नाही। तेणु तुम्हें मोर प्रिय भक्त अम्बरीशंकर शरण में जाओ। एही भाव रे जेतेबेले भगवान विष्णु कहिले सेतेबेले दुर्वासा ऋषि पुणि तर्क करिया लागिले मु जने ब्रह्मवादी दुर्वासा ऋषि चिंता करथुले तांको मनरे ए अभिमान थिला जे मु तपस्वी मु अनेक तपस्या आचरण करी मु जहा इच्छा तहा करि पारिबे मु ब्रह्मवादी मु जहा चाहिम तहा करि पारिबे। से भगवान कर भक्तों को साधारण बोली भावुले कि जितेबले भगवान विष्णु को ठारु भक्तों कर महिमा सुनिले से तो दुर्वासा ऋषि अनुभव कले वर्तमान मोर रक्षार कौन से आ मार्ग ना से सीधा रिटर्न कले प्रत्यावर्तन कले वैकुंठरु आसी भक्त अम्बरीशंकर चरण रे प्रपन्न हो गले प्रणाम कले। अम्बरीश महाराज तांको श्रद्धा सकर दुर्वासा ऋषि को क्षमा याचना कले। दुर्वासा ऋषि कहिले मु आपनको साधारण बोली भावुथिलि भगवान विष्णुंकर भक्त मानको मु साधारण बोली आज जानलि जे भगवान विष्णुंकर भक्त माने केते शक्तिशाली सेमान साधारण नुहंती भगवान को ही पूर्ण रूप से वशीभूत कर दिछिन्दे। हे अम्बरीश मते क्षमा कर दियो। से समय अम्बरीश महाराज सुदर्शन चक्र को प्रार्थना कले जदि मु काय मन वाक्यरे भगवान कर शुद्ध भक्ति करी थाए निर्मल हृदय जदि प्रभु को मु सेवा करी थाए मोर सेवार फल भक्तिर फल हे सुदर्शन चक्र तुम्हें दुर्वासा ऋषि को क्षमा कर दियो तांको रक्षा कर। तत्क्षणात अम्बरीश महाराज प्रार्थना कलाक्षणी सुदर्शन चक्र अंतर्धान हो गले एवं दुर्वासा ऋषि सुदर्शन चक्रर ते तापरु उत्तापरु रक्षा पाइले एवं निजकु धन्य मन कले। वास्तव में दुर्वासा ऋषि अम्बरीश महाराजंकर महिमा को वर्धन करिया पाई बढ़ाया पाई ही आसथिले। दुर्वासा ऋषि जानती से त्रिकाल दर्शी जानती भगवान कर भक्त किंतु जगतवासी को देखेबापी अम्बरीश महाराज भले जन महान भक्तों महिमा को जगत रे देखेबापी दुर्वासा ऋषि यही लीला कले। से आम मैने शिक्षा लाभ कले जदि आम अम्बरीश महाराज भली भक्ति चाहूँ जहाँ भक्ति रे भगवान वशीभूत तो तांक भली आचरण आमको ग्रहण करिया पड़िबो। सी एकादशी करुथिले श्रद्धा सहकारे तेणु आम समस्ते एकादशी व्रत को अत्यंत श्रद्धा जत्न सहकारे विशेष विधि द्वारा एकादशी व्रत पालन करिबो। अनेक व्रत रही तपस्या रही किंतु एकादशी व्रत रे केते महिमा दुर्वासा भली तपस्वी को मध्य से परास्त करदेले साधारण व्रत नुहे भगवान स्वयं वशीभूत हो जाती जे एकादशी व्रत करे। सेतिपाई आम माने एकादशी व्रत करिबा जे कि भक्ति जननी भक्तिर माता भक्ति को जन्म देला वाला माता हेले एकादशी तिथि जो एकादशी तिथि हम पालन करिबा। एइबले बाबरे अम्बरीश महाराजंकर जीवन रे अम्बरीश महाराज को सदैव तांकर भक्तिर प्रभाव रे सुदर्शन चक्र सबुबले तांको रक्षा करंदे। हां आम कथा श्रवण कले अलक्षित रूप से सुदर्शन चक्र अम्बरीश महाराज को रक्षा कले राजा राज्य को रक्षा करने को लगे। ये हूँ अम्बरीश महाराज चरित्र
सी थे शुद्ध भक्त आम प्रथम श्रवण कले ज्ञानी भक्त तापर श्रवण कले शुद्ध भक्त आम आगामी कथार श्रवण करवा प्रेमी भक्त कथा तेणु आज मु अम्बरीश महाराज चरित्र को ये उपसंहार समापन करी आज एतिक कही मोर कथा को मु विराम दूछे आगामी दिन में प्रेमी भक्त कथा आम श्रवण करवा हरे कृष्ण। साई सबरी एंड हेल्थ साइंस कॉलेज जे पाठ पढ़ंतु ओ आत्मनिर्भरशील होवंतु।